यो जी अस्सलाम वालेकुम। मोबाइल पकड़ो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर चैलेंज वीडियो। आज थंबनेल और टाइटल देख के आप लोग समझ रहे होंगे कि ये वीडियो क्या सीन है। गैंग शैंग साड़ी तैयार है सारी, ये सारे लोग बैठ गए। अभी होगा ये चैलेंज और लास्ट में जो पर क्या बोलते हैं उसको, सजा जो होगी वो लास्ट में, मैं आखिर लास्ट में बताऊंगा, पहले नहीं बता रहा। मैं अभी बता ही नहीं रहा कि लास्ट होगी क्या। होगा ये कि वियर्ड साउंड निकालेंगे, रूल समझ लो, वियर्ड साउंड निकालेंगे, जो हंसा बाहर होता जाएगा, ठीक है। ये 3-4 बार राउंड जो है ऐसे चलते रहेंगे, ठीक है। बहुत मजा आ रहा है। फिर जल्दी लाइक कर दो, कमेंट कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन कर दो ऑन। बेल आइकन ऑन नहीं करोगे तो काम कैसे चलेगा। बेल आइकन ऑन करना लाजमी है, ठीक है ना। तो लेट्स गो, व्लॉगिंग होती रहेगी। ये काफी दिनों बाद में जो है मुझे पता है बना रहा हूँ। फिर अभी चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। और लोग तो बहुत आने वाले थे पर वो लोग बहुत कम है आज, सिर्फ 5 लोग हैं। चलो भाई जान आ जाओ। हा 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 हा। गलती ये थी तो कोई बात नहीं, शुरू फंस गए ना। नहीं वो गलती से। चलो आओ आओ आओ। खुद ही हंस गया। चलो आओ। Yes! लगातार जीत रहा है वो। अरे तो पहले खिला रामिया। स्टार्ट। आजी बड़ी है मस्त। अरे यो ना करो मसू खारा खुद ही हंस रहा है। फिर वो जीत गया यार। तीसरी बार जीता है, चौथी बार। तीसरे में तुम, चौथे में कुछ पोए हुआ है। हेमा शक्ति दे मुझे, हेमा हेमा।
ये मुसलमान का खून, ये हिंदू का खून, इसमें बता। सब के लिए भीगा भीगा है समा। हम तो गए, चलो Lord the power लाओ। जय माहिष्मती। तीसरे में चौथे में हमारे अंदर बाहुबली। लो हंसा हंसा ऐसे किया है। गिन रहे हो कौन जीत रहा है, कौन ज्यादा भाई सबसे ज्यादा ना शेरियार और अनस। ना जीते तुम तीनों, बल्कि क्या बेटी? मैं 4 बार 5 बार मैं जीता हूँ, 1 बार मैं 3 बार ये जीता, 4 बार 6 राउंड हुए, चेक कर। शोले वाला शोले। ऐसे ही आपका व्लॉग समाप्त होता है। 4 बार ये जीता है, 2 बार मैं जीता हूँ, 1 बार ये जीता है। 0-0। तुम कितनी बार जीते हो? 2 बार भाई। 2 बार। तुम? 4 बार। 1 बार मैं जीता था, वो तो 2 बार ये गया। भी जीता है। ये एक भी नहीं जीता। तो पहले भी नहीं जीता। मैं अब इसमें एक जीता था। अब एक बार बताऊं, जो मैंने चीज सोची थी, जो सजा होगी, सजा उनको होगी जो ज्यादा जीते। इनके मुंह ही उतर गए। यार भाई अस्सलाम। बेटा ताला मार। चलो बैठो। इंशाल्लाह इकट्ठे होते हैं अगली बार। ये कैसा इंसाफ है भाई? बताते हैं ना, ये नहीं। ऐसे में जीता ही नहीं, मैं उठ के चला जाता। नहीं, सबूत है। इंशाल्लाह इकट्ठे। चलो आ जाओ। ये तो गुनाह अजीम। चलो आ जाओ। इंशाल्लाह इकट्ठे होते हैं। तुम दोनों इधर आओ। ये ताला लग गया, अब कोई कहीं नहीं जाएगा। चलो अब सजा बताओ क्या दे इनको। नहीं भाई, वैसे ऐसे तो पहले भाई सजा बताओ क्या जा दे। रहा हूँ घर भाई। लाइफ में पहली बार जीतने पर सजा मिल रही है। यही तो बताए वो थी कि भैया माजिद भाई खुश हो गए थे कि भाई कोई पेस्ट्री वगैरह मिलेगी, केक शेक मिलेगा। नहीं भाई आपको सजा मिल रही है। खाने के लिए भी तो दो ना। खाने के लिए कुछ खाने के लिए दो। भूखे हुए मुल्क से आए हो ना तुम, खाने के लिए वो चीज सामने। हाँ वॉशरूम खुली हुई है। चलो चलो मैं इनको रेडी करता हूँ सजा के लिए। जरा किस मी ओ जरा किस मी जरा किस मी चलो भाई अब तुम्हारी बारी है। चलो ऐसे नहीं, उंगली में डालो ना, बड़ा उंगली में डालो। हंस क्यों रहे हो? आइंदा भाई मैं करूंगा ही नहीं। जल्दी आ ओए मना। अभी ये नहीं उतरेगी, मुझे पता है ये नहीं उतरेगी। अम्मा मारेगी, जल्दी कर।
अरे वो तो रेड चलेगी यार अबे यार इधर से उतर जाएगी ना पागल हो चलो बहुत मजा आया वीडियो में। कैसी लगी वीडियो कमेंट में जरूर बताना। और लगी हुई अभी भी अबे अभी लगी तुम दोनों उधर रहते हो नहीं एक हमारे चीज़ है ना। तो इस वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट यार, कर दो, ये शेयर cheating कर दो, है भाई। सब्सक्राइब कर दो। ये चीटिंग है ऐसे नहीं मैं हुई चीटर, तुझे बता रही है। ये ओए फ्रंट तक बोल। इस वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन कर दो और ज्यादा से ज्यादा शेयर करो दोस्तों यारों में। तो और व्लॉगिंग वगैरह भी शुरू होगी, ठीक है ना। आते रहेंगे, थोड़े से बिजी थे, ठीक है ना, तो तभी हम नहीं कर पा रहे थे। हम आएंगे। टाटा बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, पीस। बिन तेरे सनम इस जहान में बेकरार हम, बिन तेरे सनम इस जहान में बेकरार हम। ओ जरा जरा टच मी ओ जरा किस मी ओ जरा हम मी ओ जरा ओ टच मी ओ जरा किस मी ओ जरा हम मी ओ जरा ओ ओके। So I guess now what we do is on big screen like everybody can get to see what it's all about. I don't be fronting and still acting with me. It's just all real. It's your boy. Yeah. Pull up on you like agency. देता असरात मनफी, तुझ में डर है I can sense it.